जब ये बातें अपने टीचर को बताओगे तो खुश होकर तुम्हें गोल्ड मेडल देगा। नंबर 1, ऑक्सीजन जो सांस के जरिए हम अंदर लेते हैं, हमारा दिमाग ही उसमें से 20 से 25% इस्तेमाल कर लेता है, तो बाकी बचता ही क्या है जिस्म के लिए। नंबर 2, बिल्ली का दिमाग मात्र 30 ग्राम का होता है। नंबर 3, जेलीफिश में 95% मात्र पानी ही होता है, मतलब पानी पर। नंबर 4, इंसान बुखार और दूसरी बीमारियां गोरिल्ला में मुंतकिल कर सकते हैं, ये इंसान अपनी हरकतों से बाज नहीं रहेंगे भाई। नंबर 5, दुनिया का वो कंट्री जिसमें सबसे ज्यादा हाथी मिलते हैं वो बोट्सवाना है। क्या आपने पहले कभी इसका नाम सुना है तो कमेंट में बताओ। नंबर 6, हाथी दिन में 16 घंटे ही खाते रहते हैं, बाकी 8 घंटे दूसरा काम करते हैं, भाई इतना कोई कैसे खा सकता है। नंबर 7, शेर एक साल में मात्र 20 जानवरों से ज्यादा शिकार नहीं करते हैं, भाई हम ऐसे ही शेर पर इल्जाम लगा रहे हैं। इसी बात पर चैनल को सब्सक्राइब और शॉर्ट्स को लाइक कर दें और वीडियो को शेयर भी कर दें।